ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है। अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो मैं आज आपको ऐसे क्लिप बताने वाला हूं जिनको अगर आप अपने वीडियो में लगाते हैं तो आपकी वीडियो 100% वायरल होगी। तो चलिए ये क्लिप देखते हैं। झूठ बोल रहा है, बहुत तेज हो रहा है बहुत। ठीक है। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या क्या कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? मजा नहीं आ रहा है। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।